गाइस, मैं हूँ मध्य प्रदेश के रतलाम जिले का आदिवासी। आप देख आपके मेरे ब्लॉग में स्वागत है। आपको सभी को गुड मॉर्निंग। आप देख सकते हो कि सुबह से शाम हो चुकी है, शाम से रात हो चुकी है। बारिश बंद होने का नाम नहीं हुई है और अगले सुबह बंद हुई है। आप देख सकते हो नदी नाला सब फुल हो चुका है। इधर भी देख सकते हो, आज पूरे गाँव में पानी गिरा है। आप देख सकते हो सब दूर पानी गिर चुका है, बहुत दूर दूर तक। अभी भी मौसम ऐसा ही है ने अभी भी उगड़ने का कोई चांस नहीं है। जो अभी भी पानी बताया आज का न, अभी 10 दिन और गिरेगा पानी। तो आप अगले व्लॉग के लिए बने रहे।